जय हिंद, जय उत्तराखंड। उत्तराखंड देवभूमि, मातृभूमि, सत सत वंदन। उत्तराखंड के सभी अभ्यर्थियों को मेरा प्यार भरा अभिनंदन। तो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टॉप 10 स्टडी पर। तो दोस्तों, मुझे पता है कि आप कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन लेने यहाँ ज़रूर आए होंगे। तो 80% ऑडियंस ऐसी है जो वीडियो तो देखते हैं, लाइक भी करते हैं, एक प्यारा सा कमेंट भी करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब क्यों नहीं करते। तो ये रहा सब्सक्राइब का बटन, जल्दी से दबा दो और घंटे के बटन को लटका दो, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त होगा। तो दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार यूके पीएससी द्वारा दोस्तों दिनांक 16 अगस्त 2023 को दोस्तों यह विज्ञप्ति तैयार की गई थी, लेकिन आज 18 अगस्त 2023 को यह जारी की गई है। एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि सहायक लेखाकार यानी असिस्टेंट अकाउंटेंट परीक्षा 2022 हेतु प्रकाशित विज्ञापन संख्या इतना इतना दिनांक 28 अक्टूबर 2022 के क्रम में दिनांक 7 मई 2023 को संपन्न लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार का परीक्षा परिणाम विज्ञप्ति संख्या इतना इतना 15 जून 2023 को घोषित किया गया था। ठीक है, तो प्रश्नगत परीक्षा में सफल घोषित अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन दिनांक 27 जून 2023 से 10 जुलाई 2023 तक किया गया था। तो दोस्तों, इनका अब टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। और दोस्तों, यहाँ दिया गया अभिलेख सत्यापन में उपस्थित अभ्यर्थियों हेतु विभागवार पद की ऑनलाइन वरीयता ऑनलाइन प्रेफरेंस भरने हेतु दिनांक 18 अगस्त 2023 से 11 सितंबर 2023 तक ऑनलाइन लिंक आयोग की वेबसाइट psc.uk.gov.in पर उपलब्ध कराया जा रहा है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं दोस्तों, अभ्यर्थियों को उक्त लिंक के माध्यम से ऑनलाइन वरीयता सभी विभागों हेतु भरना अनिवार्य है। वरीयता भरने के पश्चात किसी भी दशा में ऑनलाइन वरीयता परिवर्तन का अनुरोध स्वीकार नहीं किया जाएगा। अतः अभ्यर्थी वरीयता भरने से पूर्व आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध प्रश्नगत परीक्षा के विज्ञापन व शुद्धि पत्रों का अवलोकन अवश्य कर लें। तो दोस्तों, अभिलेख सत्यापन में उपस्थित अभ्यर्थियों की हिंदी टंकण अहरकारी परीक्षा दिनांक 28 अगस्त 2023 से 11 सितंबर 2023 तक ज्ञानोदय लैब उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार में आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों, इनका दोस्तों अब टाइपिंग टेस्ट होने वाला है करीबन 28 अगस्त से 11 सितंबर तक। ठीक है, ज्ञानोदय लैब में होगा दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के हरिद्वार में दोस्तों। और दोस्तों, प्रवेश पत्र की बात करें तो आज से दोस्तों 18 अगस्त 2023 से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं आयोग की वेबसाइट psc.uk.gov.in से। ठीक है, तो इनके एडमिट कार्ड आ गए हैं, तो दोस्तों आप देख लें। और SD गिरधर सिंह रावत द्वारा दोस्तों यह जारी किया गया है, तो आप इसे अच्छे से पढ़ लें दोस्तों। आयोग की वेबसाइट psc.uk.gov.in से दोस्तों आप इसे प्राप्त कर लें और इसे अच्छे से पढ़ लें। और दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें टाइपिंग से रिलेटिव भी दोस्तों कुछ जानकारी यहाँ पर दी गई है, तो आप देखेंगे दोस्तों